वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज के इस नए और धमाकेदार वीडियो पर फिर से आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अनिल एंड आई एम अंकिता। और आज के इस वीडियो पर हम लोग देखेंगे द सुपर स्टार थलापति विजय सर। उनका एक क्लिप में हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं। जबरदस्त मूवी है। कुछ दिन पहले नेटफ्लिक्स के यूट्यूब चैनल पर उनका ये वीडियो आया है और बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। सो हम लोगों ने सोचा कि इस पर भी रिएक्शन बनता है आप सभी के लिए। और इस मूवी का नाम है मर्सल। ऑलरेडी हम लोगों ने बहुत सारे रिएक्शन वीडियोस बनाए हैं इस मूवी पर, बहुत ज़्यादा ही है। आप जाके चैनल पे इस वीडियो को देखने के बाद उसको भी चेक कर सकते हैं। और इस वीडियो को देखकर और अगर आपको पसंद आए तो और भी वीडियोस हैं, चेकआउट ज़रूर करें। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं, लेकिन प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, वीडियो को शेयर भी करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, बिकॉज विजय थलापति सर सबको पसंद है। एंड साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड पास में जो बेल आइकन है उसको हिट करना ना भूलें। एंड गाइस, यू कैन ऑल्सो फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम। हमारे पर्सनल अकाउंट्स का भी लिंक दिया रहेगा, स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। इंडिया वाले रिएक्शन को भी डेफिनेटली फॉलो करना, बिकॉज कंपेयर टू यूट्यूब हमारा इंस्टाग्राम पे फॉलोअर्स इतना कम है। सो प्लीज़ गो फॉलोअर्स ओवर देयर। विदाउट वेस्टिंग टाइम आज के इस रिएक्शन वीडियो को शुरू कर लेते हैं, तो आप भी देखें, हम लोग भी देखते हैं। सो लेट्स स्टार्ट रिएक्शन। येलो स्कूटी ऑल वेस्टिंग डिस्प्लेयर्स டேனோலா இதுல டாக்டர் எப்படி தான் கண்டுபிடிக்கிறது? டேய் டேய் தம்பி, நோடா ஏ ப்ரோ, டேய் தம்பி உன்ன தான்டா வாடா, காலிங் யூ ஐசக்கு துடு பால் போறானே காலி எடு. லுக் அட் ஹிஸ் ஸ்வாகர். நகா டேய் யாரா அஞ்சு வாடா, பத்து மணி டாக்டர் மாதிரி எவன் தெரியறானோ அவன் தான் டாக்டர். அப்ப நீ பாப்பா ஸ்மார்ட்டா இருக்கு நானி. தேங்க்ஸ் பா. சரி தலை ஒரு தடவை பாத்துறோம். அப்படி யாருமே இல்லையடா தம்பி. உனக்கு தெரியல? ஆஹா உனக்கு தெரியல? ஆஹா நான் அவர்தான் போ. அஞ்சுரா டாக்டர் குச்சின்னு போ. அவனா அவுட்டாங்க பாரு, ஊசிய புடிக்கிற மாதிரி பேட்டா போச்சு. குச்சின்னு போ. இவனையா நான் இன்டர்வியூ பண்ணும்? Should I interview him? சரிடா தம்பி. Okay, we'll come with me. I need to talk to you alone. கா டாக்டர் தூக்கி தூக்கி அடிப்பாருக்கா, போர் லைன்ல ஆளுனா கத்துவாருக்கா, பீல்டிங் பண்ணுங்க. ஆக்சுவலி இங்க லிக்கா வாமா டைட்டில் போராச்சி கிழிச்சு நிக்கிறார். வந்ததுல பாரு ஒரு பால் கூட அந்தால அடிக்க மாட்டறான். சொல்லு வா, உனக்கு ரோஸ் மில்க் வாங்கி தரேன். ரோஸ் மில்க்? நோ, போர் லைன் பாத்துக்கடா, வந்துறேன். போ பா போறா. தம்பி பாக்க ரொம்ப நல்ல பையனா இருக்க, அக்காவுக்காக ஒரு ஹெல்ப் பண்றியா? சொல்கா. இந்த அஞ்சு ரூபாய் அல்பி டாக்டர் இருக்கல்ல, அவன் பெரிய இதுவாமே, இன்டர்வியூலாம் கொடுக்க மாட்டானாமே. கோவப்படுவா அப்படி, அப்படியே பேசிட்டே இருக்கும், டப்புன்னு அடிச்சு விடுவாங்க. அப்படி தான் கரெக்ட். நாளைக்கு எப்படியாவது அவன் அள்ளி போட்டு ஸ்டூடியோ கூட்டிட்டு வந்துடுறேன். அக்காவுக்காகடா ப்ளீஸ். உனக்காக இருக்கணும் வரேன்க்கா. அம்மா ப்ராமிஸ். அக்கா ப்ராமிஸ். உலக தொலைக்காட்சியில இது மாதிரி சத்தியத்தை நான் பார்த்ததே கிடையாது. நீ அக்கானு கூப்பிடுறதும் நீ தம்பின்னு கூப்பிடுறதும் எனக்கே டென்ஷன் ஆகுது. தம்பி பாப்பா தப்பா நினைக்காத, செலவுக்கு வச்சுக்கோ. இருக்கட்டுங்க பரவாயில்ல, பாத்துக்கலாம். தம்பி காசெல்லாம் வந்து கெடுக்காத. அப்புறம் என்ன? ஒரே ஒரு செல்ஃபி எடு, அதை வச்சு ஏற சீன் போட்டுக்கோப்பில. என்ன தம்பி, ஹாப்பி தானே? சரி வாட தம்பி. சரிடா, சரி உன் நம்பர் கொடு, போட்டோ வாட்ஸ்அப் பண்றேன். 4825975. நப்பா லேண்ட் லைனா? அம்மா நம்ம அண்ணாச்சி கடை பிசியோ, அங்க அனுப்பி விடுங்க. என்னப்பா அந்த பக்கம் போகும்போது வாங்கிக்கிறேன். ஏக்கா இவனுக்கு இன்னும் 80s தானலையாக்கா, ஓலி பாய்ஸுங்க. அக்காவ மறந்துட மாட்டல. நகா ரோஸ் மில்க்லாம் வாங்கி கொடுத்துக்கிற, கை விட்டுருவா. காலங்காத்தால 10 மணிக்கு டாக்டர் அங்க இருப்பாருக்கா, போயிட்டே இருக்க நீ. வா. अच्छा, मेरा सबसे पहला इस पर जो रहेगा कि उन्होंने जो नंबर दिया उनके सच में कॉल लग सकता है, लग सकता है क्या? क्या क्या उसमें जो नंबर जो था उसमें 4 8 वो तो थलापति विजय सर के नंबर को गूगल में सर्च किया जाता है
ये रॉन्ग नंबर है सर, इतना आसानी से नंबर नहीं देने वाले, जो भी सर्च कर रहे हैं गूगल पर या अगर किसी को भी उनका नंबर पता है तो कमेंट सेक्शन में नहीं, इंस्टाग्राम की प्राइवेट चैट पे आके मुझे दे सकते हैं। मतलब मुझे उनसे लिटरली बात करना है, इट्स माई ड्रीम। सो प्लीज़ अगर किसी को पता नहीं होगा, आई एम डैम श्योर तभी मैं बोल रही हूँ, प्लीज़ आप फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पेज पर। हाँ, वो तो करना ही चाहिए, मैंने बताया ना हमारा इंस्टाग्राम पे फॉलो इतना कम है। हाँ, एंड सेकेंडली व्हाट, हाँ सो सबसे पहले बात वीडियो के बारे में बोलूँ तो मतलब इट वाज अ काइंड ऑफ फनी सीन एंड थोड़ा सा डीलिंग हुआ है दोनों के बीच में कि इसको लेके आया जाएगा, बिकॉज वो थोड़ा काइंड ऑफ शॉर्ट टेम्पर्ड पर्सन है एंड या दैट इज़ व्हाट आई सॉ एंड इट्स क्वाइट फनी एज वेल। ये तो कॉमेडी सीन था और जिस तरह से कम्युनिकेट हुआ दोनों के बीच और डॉक्टर को लेकर बातें हो रही थी, सो हम लोगों ने सबटाइटल के थ्रू समझा कि हाँ ज़बरदस्त सीन है और ये सीन देखने पर मज़ा आ रहा था, कॉमेडी था सीन। और इस मूवी से हम लोगों ने फाइटिंग सीन पर रिएक्ट किया है, कॉमेडी में आई थिंक आज हम लोगों ने फर्स्ट रिएक्ट किया है। सो अगर और भी कुछ सीन है कॉमेडी सीन तो आप कमेंट में बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं कल कुछ और धमाकेदार वीडियो के साथ। टिल देन बाय बाय।